जय हिंद फ्रेंड्स। यह मध्यरे एएमसीए विमान रे लागिबाकु थिबा इंजिन को नहीं बहुत बड़ अपडेट सामना को आसीछि। एही खबर को जानिबा परे आपण मानकु खुशी अनुभव हेबो। यार जानकारी निजे डीआरडीओ रो चीफ देइछंती। आजिरो वीडियो रे जानिबाकु चेष्टा करिबा एएमसीए विमान को तयारी करिबा पई काहीके एते विलंब हेउछि एवं एथिरे लागिबाकु थिबा इंजिन को नहीं कोन अपडेट आसीछि। किंतु एही खुशी रो खबर जानिबा पूर्वरु आपण मानकु एक छोट रिक्वेस्ट, वीडियो को एक प्यारा लाइक करिबा सहित कमेंट बॉक्स रे जय हिंद लिखिबाकु भूलंतु नहीं। हाँ फ्रेंड्स, आपण माने समस्ते जानती एएमसीए विमान को नहीं गत 9-10 वर्षरु मीडिया रे चर्चा हेबारे लागिछि। किंतु एक्चुअल रे जदी देखा जिवो तेबे एएमसीए विमान को तयारी करिबा पई कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्युरिटी तरफरु एप्रूवल 2024 रे मिलिथिला। सेबेठु डीआरडीओ एवं एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी एएमसीए विमान रो काम आरंभ करिथिले। आपण माने निजे चिंता करी देखंतु, मीडिया रे गत अनेक वर्षरु वार्तालाप जारी रहिछि, तथापि एप्रूवल गत वर्ष मिलिथिला। जे पर्यंत डीआरडीओ एवं एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी को एएमसीए विमान तयारी करिबा को एप्रूवल मिलिबो नाही, से पर्यंत डीआरडीओ एवं एडीए को फंडिंग मिलिबो नाही एवं किपरि एएमसीए विमान को तयारी करिवे। वर्तमान डीआरडीओ एवं एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी लक्ष्य रखिछंती एएमसीए विमान रो फास्ट फ्लाई को 2027 रे कंडक्ट करिवे। अर्थात डीआरडीओ एवं एडीए द्वारा एएमसीए विमान को 3 वर्ष भितरे रेडी टू फ्लाई करिवे। एठारे डीआरडीओ एवं एडीए रो कोनोसी भूल देखा जाउ नाही। अर्थात एएमसीए विमान को एप्रूवल देबारे सरकार विलंब करिसंती। एएमसीए विमान रो मार्क 1 वेरिएंट रे F414 इंजिन व्यवहार करा जिवो एवं एएमसीए मार्क 2 विमान रे स्वदेशी 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट जेनरेट करूथिबा इंजिन रो व्यवहार करा जिवो। एही समय रे भारत निकट रे समस्त प्रकार टेक्नोलॉजी उपलब्ध रहिछि, जहा कि नेक्स्ट जनरेशन इंजिन डेवलप करि परिबा। एही जो नुआ इंजिन डेवलप करा जिवो यार प्रोडक्शन 2035 पर्यंत हेबार संभावना रहिछि। एठारे फास्ट फ्लाई कथा कहूनी, इंजिन रो प्रोडक्शन विषय रे कहूछि। एही इंटरेस्टिंग तथ्य डीआरडीओ चीफ देइथिले। जेउ दिन डीईडब्ल्यू रो सफल परीक्षण करा जाइथिला, सेही दिन मीडिया को देइथिबा स्टेटमेंट रे से कहिथिले आगामी 2-3 मास भितरे एएमसीए रो मार्क 2 पई इंजिन को नै चूड़ांत निष्पत्ति निया जिवो। एही निष्पत्ति परे आमे समस्ते जानि परिबा वास्तव रे भारत सहित केउ देश जेट इंजिन तयारी करिबारे सहयोग करिवो एवं भारत एक 6th जनरेशन जेट इंजिन डेवलप करि परिबो। डीआरडीओ चीफक तरफरु क्लियर मेंशन करा जाइछि। एठारे एक 6th जनरेशन इंजिन विषय रे कुहा जाउछि। अर्थात एमिति एक इंजिन जहा कि एडिप्टिव साइकिल इंजिन टेक्नोलॉजी रे लेस रहिबो। एभली इंजिन को तयारी करिबारे समस्त प्रकार कैपेबिलिटी भारत निकट रे रहिछि। किंतु डेवलपमेंट समय रे अनेक बाधा विघ्न आसी पारे। तेनु ए सबु रिस्क को अवॉइड करिबा पई पार्टनर सहित मिलित होई तयारी करिबारे डीआरडीओ एक प्रॉपर सॉल्यूशन मानि नेछि। जदि एठारे फॉरेन ओईएम सहित डीआरडीओ तरफरु एही जेट इंजिन को तयारी करा जिवो, तेबे अनेक रिस्क को डीलिंग करा जाई पारे। कारण एही कंपनी अनेक टेक्नोलॉजी को मास्टर करि सारिछि। तेनु इंजिन को तयारी करिबारे रोड ब्लॉक आसीबो नाही। एठारे डीआरडीओ रो कहिबा हैला, जदि निज दंभरे इंजिन डेवलप करिवो तेबे 15 वर्ष लागि जिवो। जेमिति कि अनेक जेट इंजिन निर्मातांकु विकसित करिबारे देखिबाकु मिलिछि। किंतु फॉरेन ओईएम सहित जदि इंजिन डेवलप करा जिवो तेबे डेवलपमेंट साइकिल को कम करा जाई पारे। ओवरऑल डीआरडीओ प्रमुखंक कहिबा मुताबक जेट इंजिन को नै आगामी 2-3 मास भितरे गुड न्यूज सामना को आसी पारे। तेबे आपण माने कमेंट करी कहंतु भारत केउ देश सहित जेट इंजिन तयारी करि पारे। एवं वीडियो जदि पसंद होइथिले वीडियो को लाइक शेयर करिबा सहित आम चैनल को सब्सक्राइब करिबा को भूलंतु नाही। जय हिंद, थैंक्स फॉर वाचिंग।